भाई इस बंदे की वीडियो मेरे को बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि ये खाने के लिए ये संसार में आया हुआ है। देखो इसकी डाइट जो है ना, कभी 10 केजी बकरा अकेला खा जाएगा, ये देखो अभी पूरी चौपट कर देगा इस थाली को। देखना आप, बिरयानी है। सब कुछ हजम कर लेता है भाई। इस बंदे की वीडियो बहुत अच्छी लगती है मेरे को। ये देखो आइसक्रीम। साथ में कुल्फी, सब कुछ इकट्ठा ही पेट में डाल लेता है। ये लेग चिकन लेग पीस पीस। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया।